तो गाइस फाइनली मैं अपनी गाड़ी में डलवाने लग रहा हूँ XP95। माइलेज मैं आपको इसके बाद बताऊंगा कि माइलेज कितनी क्या कुछ होती है, बट उससे पहले जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि स्कोडा में या फिर Volkswagen BMW में XP95 डलवाना चाहिए या सिंपल पेट्रोल डलवाना चाहिए। तो एक बार देखते हैं कितना इसमें फुल आता है, एंड उसके बाद वी विल टॉक कि XP95 या फिर आप सिंपल फ्यूल डलवाते हो तो उसमें क्या डिफरेंस होता है। भैया एक चीज़ बताओ मेरे को, ये जो XP95 होता है एंड जो सिंपल फ्यूल होता है इसमें डिफरेंस क्या होता है? इसका ऑक्सीजन का मात्रा बढ़िया होता है सर। ऑक्सीजन का XP95 में होता है, तो रिकमेंडेड अपना XP95 होता है। मतलब सिंपल गाड़ियों में भी या फिर स्कोडा Volkswagen में भी है ना इनमें। तो XP95 में भैया ने बता दिया ये फ़ायदा होता है। खैर एक बार देखते हैं कि मैं आपको ना इनिशियल इंप्रेशंस बताऊंगा। हाँ, रेट में भी जो है 2 से 3 रुपए का फ़र्क पड़ता ज़रूर है इस चीज़ का, बट इनिशियल वी विल टेल यू कैसा है क्या कुछ है, तो वो चीज़ आपको बताएंगे। और बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं स्कोडा में या फिर हम लोग काइलैक ले रहे हैं, उसमें XP95 बेटर रहेगा या कौन सा रहेगा। तो चलिए इसके बारे में डिस्कस करते हैं और मैं आपको समझाऊंगा क्यों स्कोडा काइलैक या Volkswagen की वर्टस, स्लाविया अपनी स्कोडा में, या कोई सी भी अगर आप मतलब जर्मन बेस्ड गाड़ी या हाई एंड गाड़ी लेते हो तो उनमें कौन सा डलवाना है। तो राम राम जी, कैसे हो सर? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे सारे मेरे भाई, बढ़िया होनी चाहिए। सबसे पहले राम राम लिख दो। जब राम राम लिखते हो बहुत ही अच्छा लगता है, दिल से कनेक्टेड फील होता है। कैसे आप लोगों ने पहले देखा होगा, मैंने अपनी स्कोडा काइलैक की वीडियो डाली जिसमें मैं XP95 पेट्रोल डलवा रहा था। बहुत सारे डाउट्स है लोगों को समझ में आ रहा है XP95 पेट्रोल डलवाएं, XP100 पेट्रोल डलवाएं या सिंपल पेट्रोल डलवाएं। अब XP95 पेट्रोल या XP टर्म जो है वो मोस्टली जितने भी इंडियन ऑयल के पंप्स हैं उन पे यूज करी जाती है। अगर आप दूसरे पे जाते हैं, किसी में स्पीड 91, स्पीड 95, स्पीड 100 नाम से तेल दिया जाता है, तो ये ना 95, 91, 100 जो है सब ऑक्टेन रीडिंग्स होते हैं। और बहुत सारी चीजें जो मैं आपको बताने वाला हूं जिस वीडियो में, सारी चीजें ब्रेक डाउन करूंगा। वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बहुत ज्यादा रहने वाली है डिटेल कि टर्बो में अगर हमने सिंपल पेट्रोल डाल दिया तो क्या इंजन नॉकिंग होगी, क्या इंजन खराब होगा, सिंपल गाड़ी में हमने अच्छा तेल डाल दिया तो क्या एडवांटेजेस मिलेंगी, सारी की सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो के एंड तक बने रहेगा। तो चलिए बिना इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें सिंपल पेट्रोल, ये सिंपल पेट्रोल ये वो रेगुलर अनलीडेड फ्यूल है जो आपको हर किसी पेट्रोल पंप पे आसानी से मिल जाएगा। डजंट मैटर आप इंडिया के किस कोने में है, आपको ये फ्यूल हर एक पेट्रोल पंप पे ऑफर करा जाता है। एंड इसकी ऑक्टेन रेटिंग जो होती है वो 91 होती है, इसलिए हम इसे यहाँ पे आज XP91 बोलने वाले हैं। सेकंड पेट्रोल है हमारा XP95 पेट्रोल। ये वो प्रीमियम पेट्रोल है जिसकी ऑक्टेन रेटिंग 95 है। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन भी इसे ऑफर करती है, साथ साथ बहुत सारे फ्यूल पंप्स है उसमें अलग अलग नाम से जो है आपको XP95 मिल जाता है। उसके बाद आता है हमारा XP100 पेट्रोल। ये पेट्रोल बहुत ज्यादा प्रीमियम होता है, कॉस्ट भी ज्यादा होती है, इसकी ऑक्टेन रेटिंग जो है वो 100 होती है। सुपर कार्स एंड मोस्टली मतलब जितनी भी दूसरी बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, बड़ी से बड़ी भी गाड़ियां हैं, उन लोगों के लिए तेल खास करके बनाया जाता है। हालांकि इसकी जो हम बोले ना मिलने की क्षमता बहुत कम है, बहुत कम जगहों पे जो है आपको ये मिल। अब ऑक्टेन रेटिंग क्या होती है इसके बारे में बात करते हैं। ये मेजर करता है कि कितना फ्यूल कितना कंप्रेशन हैंडल कर सकता है बिफोर इट इग्निट्स ऑन इट्स ओन, यानी कि जिसे नॉकिंग भी बोला जाता है। हायर ऑक्टेन फ्यूल्स जो होते हैं वो नॉकिंग को बेटर रेजिस्ट करते हैं, जो बहुत मैटर करता है इंजन के लिए जो हाई कंप्रेशन वाले होते हैं, जैसे कि टर्बो या फिर सुपर चार्ज इंजन जो है वो वाले इंजन के लिए ये वाला पेट्रोल काफी मैटर। अब बात करते हैं टर्बो कार्स के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है जो हमारा XP95 XP100 हो। देखिए ये क्यों मैटर करता है स्पेशली टर्बो कार्स के लिए। टर्बो इंजन जैसे कि हमारी टाटा नेक्सॉन में आ गई, स्कोडा काइलैक में आ गया, उसी के साथ महिंद्रा XU3 XU, जितनी भी टर्बो वाली गाड़ियां हैं उनमें जो है इंजन में ज्यादा एयर फोर्स करती है। पावर बढ़ता है लेकिन कंप्रेशन भी, समझ आया आपको? इंजन में ज्यादा एयर फोर्स करते हैं, पावर बढ़ता है लेकिन कंप्रेशन भी बढ़ता है। इससे वो नॉकिंग के लिए प्रोन हो जाते हैं। अगर फ्यूल जल्दी इग्निट होगा, हायर ऑक्टेन फ्यूल जैसे XP95 या XP100 यूज करने से प्रिवेंट होती है, यानी XP91 जो फ्यूल होगा वो जल्दी इग्निट होगा जिससे नॉकिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं। बट XP95 एंड XP100 जो है वो रेजिस्ट करता है अपने आप को जल्दी इग्निट होने से, जल्दी जलने से, जिससे नॉकिंग के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। एंड कहीं ना कहीं आप लोग जो है वो फ्यूल एफिशिएंसी भी देखेंगे कि आपकी फ्यूल एफिशिएंसी जो है वो भी इंप्रूव हो रही है। तो यहाँ पे XP91 को इसलिए टिक मिल जाता है कि भाई ये फ्यूल जो है बहुत जल्दी इग्निट नहीं होता, हाईली इन्फ्लेमेबल नहीं होता कि बहुत जल्दी जल जाएगा, ये वाली चीज। हालांकि गाइस मैं आपको बता दूं रेगुलर कार्स में ये डलवाना चाहिए नहीं डलवाना चाहिए, मैं तो मना करता हूं कि कोई जरूरत नहीं है। 91 सिंपल पेट्रोल जो है वो भी सही रहता है, बट फिर भी आप अपनी मैनुअल रीड कर सकते हैं एक बार, जो आपको मिलती है ना बुकलेट साथ में, उसमें कौन सा रिकमेंडेड है हर एक में लिखा हो। अब सबसे बड़ा मुद्दा कि एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस क्या होती है। तो सिंपल पेट्रोल यानी कि 91 ऑक्टेन पेट्रोल की हम बात करें, सबसे सस्ता ऑप्शन है। पहले एडवांटेज बता रहा हूं, सबसे सस्ता ऑप्शन है, हर एक पेट्रोल पंप
मिल जाता है, चाहे आप कन्याकुमारी में हो चाहे लेह लद्दाख में हो, आपको हर एक पे 91 ऑक्टेन जो पेट्रोल है वो मिल जाएगा। इस पेट्रोल से पैसा भी बचता है कहीं ना कहीं। डिसएडवांटेज की बात करें तो टर्बो या हाई परफॉर्मेंस इंजन जो होते हैं उनके लिए बहुत खराब है, अच्छा नहीं है। नॉकिंग कर सकता है आपकी गाड़ी में कट, या फिर आपने देखा होगा इंजन नॉकिंग का इशू आ जाता है। एफिशिएंसी कम होती है क्योंकि बहुत जल्दी इग्नीट होता है, बहुत जल्दी जलता है, तो एफिशिएंसी भी कम होती है। साथ ही साथ टाइम के साथ इंजन डैमेज हो जाता है, परफॉर्मेंस भी आपको कहीं ना कहीं जो है इक्की दुक्की इससे कम ही देखने को हमें मिलने वाला। अब आ जाते हैं XP95 पेट्रोल जो मैं अपनी गाड़ी में डलवाता हूं, तो इसके एडवांटेजेस क्या है। टर्बो चार्ज इंजन के लिए बेहतरीन ऑप्शन है, नॉकिंग कम करता है आपकी गाड़ी में, फ्यूल एफिशिएंसी इंप्रूव करता है, साथ ही साथ आपको लगेगा कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत जो पावर बूस्ट है वो भी आपको मिल रहा है। इसी के साथ साथ नॉट वेरी इजीली अवेलेबल, बट हाँ इजीली अवेलेबल मिल जाएगा आपको, बहुत इजीली अवेलेबल मिल जाएगा। आजकल मैंने देखा है कि जो हमारी छोटी सिटीज है ना उनमें भी आप लोगों को कोई ना कोई एक दो पंप है जो ये ऑफर करते हुए मिल जाएंगे, तो XP95 आप इसे डलवा सकते हो। कुछ ड्राइवर ये भी रिपोर्ट करते हैं कि जो XP95 पेट्रोल होता है ना, इससे इन लोगों को गाड़ी जो चलाते हैं तब इंजन में वाइब्रेशन या फिर वो सब महसूस नहीं होता, काफी जो अपनी ड्राइव है वो स्मूथ हो जाती है। तो ये वाली डिसएडवांटेजेस की बात करें तो सिंपल पेट्रोल से ये 1 से लेके 5 रुपए तक ज्यादा महंगा रहता है। जहां पे हमारा XP91 पेट्रोल आपको 91 का मिलेगा, वहीं पे कहीं पे आपको 93 का 94 का मिलेगा। तो कुछ लोग जो हैं थोड़े से कतराते हैं कि यार हम महंगा तेल क्यों डल। सिंपल पेट्रोल जितना ये वाइडली अवेलेबल नहीं है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बता दिया। अब आ जाता है हमारा XP100 ऑक्टेन वाला तेल, अमीरों का चोचला। तो गाइस हाई परफॉर्मेंस कार जैसे कि ऑडी, BMW या ट्यून्ड व्हीकल्स, अब आपको समझ में आया, अगर कल को मैं अपनी गाड़ी को ट्यून कराता हूं तो मेरे को कहीं ना कहीं XP100 पे शिफ्ट करना पड़ेगा जाके, बट इंजन परफॉर्मेंस मैक्सिमाइज हो जाती है, यानी कि जो इंजन फुल पोटेंशियल भागना चाहिए ना वो XP91 से नहीं भागेगा, 95 से नहीं, XP100 से भागेगा। नॉकिंग टोटली एलिमिनेट कर देता है और एमिशंस को भी काफी ज्यादा कंट्रोल में रखता है जो XP100 तेल होता है। अब डिसएडवांटेजेस की बात करें तो भैया ये बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव होता है, 60 रुपए पर लीटर तक एक्सपेंसिव हो सकता है। XP95 जहां पे आप अगर 100 रुपए का खरीद रहे हो तो ये वाला तेल जो है आपको 160 रुपए तक का खरीदना पड़ेगा, समझ रहे हो, 60 रुपए पर लीटर जो है ये महंगा हो जाता है। और लिमिटेड मैं बात करूं इसकी अवेलेबिलिटी की तो बहुत कम सिटीज में ही आपको मिलेगा, ऐसा नहीं है कि आपको कहीं कहीं तो ऐसा है कि दिल्ली, गुड़गांव, बेंगलोर जैसे में भी हर पेट्रोल पंप इसको ऑफर नहीं कर रहा है, तो वो वाली चीज यहां पे थोड़ी सी हम लोगों को गलत मिल जाती है। अब बात करते हैं कि रियल वर्ल्ड परफॉर्मेंस कॉस्ट क्या है इसकी, तो क्या प्रीमियम फ्यूल एक्चुअली डिफरेंस बनाता है। एक टर्बो कार लेते हैं जैसे हुंडई क्रेटा टर्बो, ओनर्स जो सिंपल पेट्रोल से XP95 पे स्विच करते हैं ऑफनली नोटिस करते हैं कि स्मूदर एक्सेलरेशन हो गया है, थोड़ा बेटर माइलेज मिल रहा है, एंड कभी कभी 1 से लेके 1.5 किलोमीटर ज्यादा आप उनको माइलेज देखने मिल रहा है। XP100 के लिए बात करूं तो गेन्स और भी ज्यादा नोटिसेबल होंगे, यानी कि परफॉर्मेंस और ज्यादा बढ़िया मिलेगी, माइलेज और ज्यादा बढ़िया मिलेगी। रियल वर्ल्ड टेस्ट नहीं है इस पे, हम लोग ये सिर्फ सोच की तरह बता सकते हैं क्योंकि XP100 हर कोई डलवाता नहीं है। साथ ही साथ 60 रुपए महंगा है तो यहां पे हम लोग ये चीज तो बोल ही नहीं सकते कि माइलेज ज्यादा मिल रही है, ये समझ रहे हो आप लोग। वो माइलेज का क्या करना जो 60 रुपए ज्यादा देके मिले, जहां पे हम 95 रुपीज में मतलब अपनी गाड़ी को 10 किलोमीटर चला सकते हैं, वहां पे हम 160 रुपए में चला रहे हैं, 10 की जगह 11 हो जाएगा, तो क्या फायदा इसका। कॉस्ट के बारे में बात करें तो XP95 जो है 5 रुपए ज्यादा लीटर लेट से हमें मिल जाती है, माइलेज जो है इससे 1 किलोमीटर आपकी बढ़ जाती है। तो कहीं ना ये जो एक्सपेंस है कवर हो सकता है। XP95 में लोगों को गाड़ी चलाने में मजा आता है, ड्राइव करने में मजा आता है, तो उसमें उनको इतना चीज बॉदर नहीं करती है। बट वहीं पे अगर हम XP100 की तरफ जाए तो वो थोड़ा ज्यादा कॉस्टली हो जाता है और 60 रुपए में इतना इंडिया में मार्केट नहीं है। हाँ, टर्बो चार्ज, सुपर चार्ज वाले जो लोग हैं जिनकी 3-3, 2-2 करोड़ की गाड़ी, उन लोगों के लिए तो क्या ही 60 रुपए मरेगा, तो उन लोगों के लिए जो बड़ी। अब बात करते हैं अवेलेबिलिटी की, कहां पे मिलता है ये। सिंपल पेट्रोल की बात करें 91 ऑक्टेन की तो हर जगह, हर पेट्रोल पंप पे IOC, HPCL, BPCL सब पे आपको मिल जाएगा। XP95 की बात करें 95 ऑक्टेन जो है सिलेक्टेड आपको इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन पे मिल जाएगा। कुछ पेट्रोल पंप्स हैं जो XP95 से बेच रहे हैं, इंडियन ऑयल वन ऐप पे भी आप लोग से चेक कर सकते हैं। एनीवेज HPCL इसको बेच रही है पावर 95 नाम से, बट वो इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं है। XP ही हर एक के मुंह पे बैठा रहता है, तो वो ज्यादा पॉपुलर हो चुका है बजाय हमारा पावर 95 के स्पीड 9। XP100 जो है वो आपको सिर्फ और सिर्फ अभी IOC के पेट्रोल पंप पे मिल रहा है, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की XP100 मिल रहा है, उसके अलावा जो है कोई भी XP100 नहीं दे। अब बात करते हैं कि भैया रेगुलर कार्स में प्रीमियम फ्यूल वर्सेस सिंपल फ्यूल कौन से यूज करना चाहिए। लेट्स से कि आप लोग जो है मारुति स्विफ्ट या हुंडई i20 जो है वो ड्राइव, तो मैं बोलता हूं आप लोग सिंपल पेट्रोल पे स्टिक रहिए, XP91 पे स्टिक रहिए। आपको हुंडई i20 मतलब जिनमें भी टर्बो इंजन नहीं है, सिंपल गाड़ियां हैं, इवन तो ग्रैंड विटारा में भी जो NA इंजन आता है उसमें भी जरूरत नहीं है, हुंडई क्रेटा में नहीं है, सेल्टोस में नहीं है। अगर आपके पास 30 लाख की गाड़ी भी है, उसमें वैसे बहुत हाइपोथेटिकल है कि 30 लाख में NA इंजन आए, बट हाँ अगर 30 लाख में भी NA इंजन है यानी कि नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन है, तो आप XP91 पे स्टिक रहिए। वहीं पे अगर आप XP95 या XP100 पे स्विच होने का ट्राई करते हैं या सोचते हैं तो वो एक फैंसी ऑप्शन हो सकता है आपके लिए कि यार चल मैं अपनी गाड़ी में आज XP95 डलवा रहा हूं, XP100 डलवा रहा हूं, और फिर वो जो साइकोलॉजिकल हो जाएगा कि मैंने XP95 डलवाया जो मेरे को
परफॉर्मेंस जो है ज्यादा बेटर है, बट एक्चुअल में रियल वर्ल्ड में ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपकी गाड़ी में कुछ फर्क पड़ने वाला है। टर्बो कार्स के लिए XP95 जो है वो गेम चेंजर हो सकता है। सिंपल में आप जाओगे आपको परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी, क्योंकि मैंने आपको बताया था ना कि एयर ज्यादा अंदर जाती है, कंप्रेशन ज्यादा होता है, जल्दी इग्नीट होता है, इंजन नॉकिंग का इशू बन सकता है, माइलेज कुछ भी नहीं आएगी, परफॉर्मेंस भी इतनी खास नहीं मिलेगी। तो XP95 आप डलवा सकते हो। हालांकि XP100 ड्रीम फ्यूल है वो भी डलवा सकते हो। टर्बो में XP100 डलाओगे और ज्यादा परफॉर्मेंस मिलेगी आपको, बट 160 रुपए मेरे हिसाब से खर्च करने वर्थ नहीं। एनीवेज गाइस, कंक्लूजन, कौन सा फ्यूल अच्छा है? तो गाइस रेगुलर कार्स के लिए सिंपल पेट्रोल के साथ जाना सबसे बेस्ट रहेगा। टर्बो कार्स XP95 ट्राई करो बेटर परफॉर्मेंस और इंजन प्रोटेक्शन के लिए, और सबसे हाई परफॉर्मेंस कार्स के लिए आप XP100 पे स्प्लर्ज कर सकते हो। अगर अफोर्ड कर सकते हो तो भैया आप लोग XP100 पे जाइए। एक बार कहूंगा अपनी टर्बो गाड़ी में, चाहे आपकी वो निसान मैग्नाइट टर्बो हो, स्कोडा काइलैक टर्बो हो, मारुति फ्रॉन्क्स टर्बो हो, कोई सी भी टर्बो हो, उसमें जो है आप लोग XP100 डलवा के देखना अलग ही। एनीवेज गाइस, आप अपने ना कार का मैनुअल चेक करिएगा, उसमें क्या लिखा है। कंपनी ज्यादा बेटर बता पाती है, बट मैंने फिर भी आप लोगों को बता दिया कि कौन सा फ्यूल जो है आपकी गाड़ी के लिए बेटर। आज वीडियो इतना है, तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद है, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिल जाएगा, मिलते रहेंगे, धन्यवाद।